أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم إنا نسألك بكل اسم سميت لك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء حزننا وذهاب همنا والصلاة والسلام على سيدنا محمد حضرت موسى علیہ السلام کی سیرت ہم پڑھ رہے تھے آج لیسن نمبر کون سا ہے 5 کل ہم نے کہاں تک سٹڈی کر لیا تھا بالکل یعنی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ایک آدمی جو ہے وہ اس کا قتل ہو جاتا ہے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر وہاں سے کوئی ان کو آ کے ان کا کوئی مطلب جو ان کا خیرخواہ ہوتا ہے وہ آ کر ان کو میسج دیتا ہے کہ آپ یہاں سے نکلیں آپ کے خلاف یہاں کے لوگ جو ہیں نا وہ سازشیں کر رہے ہیں آپ کو قتل کرنے کی پلاننگ کر رہے ہیں تو حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر کیا کرتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر یہ کیا کہ ہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر کس طرف گئے کچھ پتہ ہے کل ہم نے کچھ تھوڑا سا چھیڑا تھا اس کو مدین کی طرف اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے سورۃ القصص آیت نمبر 21 میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فخرج منها خائفا يترقب قال ربي نجني من القوم الظالمين تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اب کہاں پہنچے ہوئے تھے شہر میں تھے نا محل سے نکلے ہوئے تھے تو شہر میں ہی انہیں میسج مل گیا تھا کہ اب یہ آپ کے خلاف سازش کر رہے ہیں کہ ان کو قتل کیا جائے وہ شہزادے کے طور پر اپنی زندگی گزار چکے تھے یعنی اب جوانی کو پہنچ چکے تھے ایک شہزادے کے طور پر لیکن فائنلی پھر فرعون کے لوگوں کو تو پتہ تو تھا کہ یہ بنی اسرائیل میں سے ہی ہیں تو پھر فرعون کے لوگوں نے فیصلہ کیا کہ اب جو ہے نا ان کو ہم انہوں نے ہمارا بندہ بھی مار دیا ہے اور وہ تو موقع کی تلاش میں ہوا ہوگا فرعون ٹھیک ہے وہ تو حضرت آسیہ کی وجہ سے حضرت آسیہ نے ان کو ایک پروٹیکشن پرووائڈ کی ان کے ساتھ محبت کا اظہار کیا ان کو بچا کے رکھا تو فرعون کو اور اس کے باقی سرداروں کو گورنرز کو لیڈرز کو موقع مل گیا کہ اب ہم نے موسیٰ کو قتل کرنا ہے یہ تو بنی اسرائیل کا بندہ تھا یہ تو خامخواہ شہزادہ بنا ہوا ہے ٹھیک ہے علیہ الصلاۃ والسلام تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں سے چل پڑے فخرج منہا خائفا یترقب تو خوفزدہ بھی تھے لیکن بہت دیکھ بھال کر ہوپفلی ظاہر ہے اس دور کے جو شہزادے ہوتے تھے یا اس دور میں جو بادشاہ کے اسپیشل سپورٹ میں ہوتے ہوں گے وہ اچھا لباس بھی پہنتے ہوں گے ایک ڈفرینٹ ان کی پریزنٹیشن بھی ہوتی ہوگی لیکن یترقب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کچھ انتظام کیا ہوگا کہ پتہ نہ چلے ایک عام انسان لگیں ٹھیک ہے سوشل میڈیا کا دور تو شاید نہ ہوا ہو واللہ عالم ہر کوئی نہ جانتا ہو لیکن اگر وہ لباس وغیرہ بدل لیں تو شاید پہچاننا مشکل ہو ایک عام بنی اسرائیل کے شخص یا جس طرح بھی وہ بہرحال بہت احتیاط کے ساتھ وہاں سے نکل پڑے اب ان کو کوئی پتہ نہیں تھا میں کس طرف جاؤں گا بس انہوں نے وہاں سے نکلنا تھا اور معاملہ اللہ کے ساتھ انہوں نے رکھا ہوا تھا کیا کیا تھا انہوں نے کہ یا اللہ
मुझसे गलती हुई है तो मुझे माफ़ कर दे, और अल्लाह ताला ने उन्हें माफ़ फरमा दिया। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के साथ मामला कर रहे हैं अभी भी, उस तरफ फिरौन है, उसके लोग हैं, इतनी ताकत है, कितनी ताकत है वो कल हमने डिस्कस किया था, इतना पावर डिफरेंस है, इतना पावर डिफरेंस है कि देखिए ना, आज के दौर में भी अगर कोई गवर्नमेंट या कोई भी अथॉरिटी या कुछ इतना जुल्म करे कि बच्चों को पैदा होते ही वो कत्ल करना शुरू कर दे, नाउज़ु बिल्ला, अल्लाह ना करे, तो पूरी दुनिया में एक शोर मचेगा, उनको को रोकने की कोशिश होगी, कोई कुछ तो उसके अगेंस्ट एफर्ट होगी ना। इतना पावर डिफरेंस था कि वो साल साल हर बच्चे को पैदा होते ही कत्ल करते थे और ओपनली करते थे, और ये कुछ भी नहीं कर सकते थे, बिल्कुल बिल्कुल ही कमज़ोर थे, इस कदर खाली ग़ुलाम ही नहीं बना दिए गए थे, इस कदर ग़ुलाम बना दिए गए थे, उनके कंप्लीट नस्ल को पैदा होते ही कत्ल कर देते थे और ये कुछ भी नहीं कर सकते थे, फिर भी उनसे वो मजदूरियाँ करवा रहे थे, फिर भी उनसे काम करवा रहे थे, इस कदर कमज़ोर थे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना मामला किसके साथ रखा? अल्लाह के साथ रखा। और जब वहाँ से निकले तो क्या फरमाया? क़ौला रब्बी नज्जिनी मिनल क़ौमि ज़ालिमीन, ए मेरे अल्लाह ने कहा, क़ौला रब्बी, ए मेरे परवरदिगार जिसने मुझे पाला है, नज्जिनी मिनल क़ौमि ज़ालिमीन, मुझे ज़ालिमों की कौम से निजात अता फरमा। इसमें रब का वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है, यानी एक रेफरेंस दिया है कि वही अल्लाह, तूने मुझे उस साल में पैदा किया जिस साल में बच्चे कत्ल किए जा रहे थे, ज़बह किए जा रहे थे, लेकिन तूने मुझे बचा लिया, वही अल्लाह कि जिसने मुझे संदूक में डलवाया और मेरी माँ फिक्र में थी, लेकिन इतना अकेला बच्चा के जिसके साथ कोई भी नहीं था, कोई सपोर्ट नहीं थी, अरे एक मासूम बच्चा, नो मौलूद, ये सारा वही से पहले का मामला है। वो जैसे हज़रत जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा थी, उनके दिल में भी अल्लाह ताला ने बात डाल दी थी ना, और ये वो लोग थे, कौन लोग थे? हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे, तौहीद का इनको पता था, लेकिन जो फिरौन था वो अपनी पूजा करवा रहा था, तो जो बनी इसराइल थे उनके अंदर तौहीद का कॉन्सेप्ट यकीनन उस वक्त तक मौजूद हुआ होगा। डिपेंड्स, जैसे आज भी, आज के दौर में भी है कि कहीं बहुत शिर्क आ चुका है, 1500 साल गुज़र चुके हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया से पर्दा फरमाए हुए, तो कहीं शिर्क आ चुका है, कहीं कोई कब्र को भी सजदा कर देता है, कोई पीरों से भी मांग लेता है, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, हर तरह का शिर्क और मिलावट आ चुकी है, लेकिन तौहीद का कॉन्सेप्ट मौजूद है, अहले हक को अब भी पता है कि असल तौहीद क्या है, ऐसे लोग मौजूद हैं। तो अव्वल तो समझ में ये बात आती है कि ऐसा तौहीद उस वक्त मौजूद हुई होगी, लेकिन अगर मुकम्मल भी वो शिर्क और इस तरह की उनके अंदर चीज़ें आ गई हों, तो जिसको अल्लाह ताला ने नबी बनाना होता है, रसूल बनाना होता है, उसको अल्लाह ताला ने इन चीज़ों से पाक रखा होता है, उसके दिल के साथ, उसके दिल में अल्लाह ताला ने ये सारी कैफियात डाली होती हैं। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, उन्होंने कभी बुतों की पूजा नहीं की, कभी उन्होंने उस सिस्टम को नहीं माना, कभी उस सिस्टम को उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया, वो हमेशा उससे सेपरेट रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वलादत के वक्त से ही मुवाहिद थे, ठीक है? तो यही मामला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का भी था, ये वो बिल्कुल मुवाहिद थे, सिर्फ़ अल्लाह ताला को वो जानते थे, पहचानते थे, मानते थे, उनको पता था। नबुवत का ऐलान उस वक्त नहीं हुआ था, नबुवत उस वक्त तक अल्लाह ताला की तरफ से उनको यानी उनको नहीं बताया गया था कि आप नबी हैं, लेकिन उनकी वालदा को तो उस वक्त ही बता दिया गया था कि जब वो पैदा हुए थे कि मैं इनको रसूल बनाऊंगा, उनके दिल में अल्लाह ताला ने डाल दिया था और वादा कर दिया था, और वही वादा फिर अल्लाह ताला पूरा कर रहा है सारी उनकी ज़िंदगी की टाइम लाइन के ऊपर। तो अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम क्या कह रहे हैं कि वही मेरे अल्लाह जिसने मुझे पैदा होते ही एक कैस्केट में, एक बॉक्स में डलवाया, दरिया में बहाया, लेकिन वहाँ से भी दरिया में बह नहीं गया, बचा लिया, उल्टा वो जिन्होंने ज़बह करना था वो बचा के ला रहे हैं अपने रिसोर्सेज के साथ कि ये बह ही ना जाए, ये संदूक किधर जा रहा है, और फिर बचाया, और बचाया भी कैसे कि अपनी ही माँ का दूध पिलवाया, अपनी ही बहन की सपोर्ट, अपने ही घर वाले मौजूद, और फैसिलिटीज़, ताकत और वो सारी रिसोर्सेज, लग्जरीज, वो बादशाहों वाली, शहजादों वाली। तो कौला रब्बी, ए वही अल्लाह
जिसने हमेशा मेरा ख्याल रखा है, जिसने मुझे पाला, जिसने मुझे खिलाया पिलाया, जिसने मेरे दूध का बंदोबस्त फरमाया, जिसने मेरी माँ का प्यार मुझे दिया, जिसने हज़रत आसिया का प्यार मुझे दिया, जिसने फिरौन के घर में मेरी परवरिश का बंदोबस्त फरमाया, जिसने मुझे उस वक्त में बचा लिया कि जिस वक्त में बच्चों को ज़बह किया जा रहा था। रब्बी, ऐ परवरदिगार मुझे पालने वाले, कौला रब्बी नजीनी, अब तो मुझे बचा ले इन ज़ालिमों से, नजीनी निजात अता फरमा मिनल कौम ज़ालिमीन, ज़ालिम कौम से, ये दुआ फरमाई। तो जब आप इस तरह समझ के अल्लाह के साथ वो वास्ता, अल्लाह के साथ वो प्यार जो है ना, एक ताल्लुक, उसको इन्वोक करते हैं ना, तो फिर अल्लाह ताला तो वैसे ही आप, उसने तो हमेशा ही पाला होता है, उसने तो हमेशा ही ख्याल रखा होता है, वो तो हमारे जब नहीं भी हमने मांगा होता, जब हम छोटे होते हैं हमारे वो सब फहम नहीं होती, तो उसने उस वक्त भी माँ की गोद में रखा होता है, सबसे ज़्यादा तो उसने उस वक्त प्यार दिया होता है, माँ ने ऐसे संभाला होता है जब हम मांगने के काबिल ही नहीं होते। तो जब आप मांगने के काबिल होते हैं और अल्लाह ताला के उस प्यार से अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, तो फिर अल्लाह ताला ज़रूर उसकी लाज रखता है। वमन यतवक्कल अल्लाह फहुवा हस्बुह, जो अल्लाह के हवाले मामलात करेगा, अल्लाह ताला ने पक्का प्रॉमिस किया हुआ है कि मैं ज़रूर काफ़ी हो जाऊँगा। तो फिर क्या हुआ, वलम्मा तवज्जह तिल्का मदयन, तो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक तरफ चले, और वो तरफ कौन सी थी, मदयन की थी, उन्होंने सोचा कि इस तरफ चलते हैं मदयन की तरफ। कौल आसा रब्बी अन यहदियनी सवा सबील, तो जब उन्होंने मदयन की तरफ जाने का इरादा किया, तो उन्होंने दिल में सोचा कि मेरा अल्लाह मुझे ज़रूर रास्ता दिखाई देगा। वो तो शहजादे थे, वो तो कभी मिस्र से बाहर ही नहीं गए थे, तो उन्हें तो मदीन का रास्ता ही नहीं पता था, तो बस वो चल पड़े, और उनके साथ भी कोई नहीं था, तो उन्होंने फिर अल्लाह ताला से उम्मीद लगाई कि जिस अल्लाह ने, जब मैं बोल नहीं सकता था, जब मैं मांग नहीं सकता था, जब कत्ल हो रहे थे बच्चे, उस वक्त में अल्लाह ने मुझे बचाया, और दरियाक में से बचाने वाले कौन थे, उसको रेस्क्यू करके लाने वाले कौन थे, फिरौन के लोग थे, तो उस वक्त में अल्लाह ताला ने मुझे बचा लिया, तो वो अल्लाह से फिर उम्मीद कर रहे हैं कि मैं अल्लाह ताला से पूरी उम्मीद रखता हूँ कि वो मेरा अल्लाह जो है मुझे सीधे रास्ते पर मदीन का रास्ता दिखाई देगा, मुझे आता तो नहीं है लेकिन मैं चलता हूँ, मदीन ही पहुँच जाऊँगा। अब इससे एक तो आप अंदाज़ा लगाएं, फिरौन खुदाई का दावा कर रहा था, लेकिन साथ साथ उसकी इतनी लिमिटेड रिसोर्सेज थीं कि वो सिर्फ मिस्र में ही थी उसकी ताकत, मदीन में उसकी ताकत नहीं थी। मदीन कहाँ था, ये अगर हम जो रेड सी है ना, बहिरा क्या कहते हैं उसको, बहिरा अहमर, हाँ नहीं नहीं बहिरा अरब नहीं, बहिरा अहमर, इसका ना एक कोना इस तरह निकला हुआ है और एक यूँ इस तरह करके निकला हुआ है, यहाँ पे ऐसे करके वो फैला हुआ है, ये लैंडफिल के अंदर जा रहे हैं दो कोने इसके, ठीक है। तो यहाँ पे है मिस्र, और मिस्र में यहाँ पे ना इस तरह करके वो दरिया नील है, बड़ा मशहूर मिस्र का उस एरिया का सबसे बड़ा दरिया है, कौन सा दरिया है, दरिया नील, इसके दाएं बाएं ना ये सारे, यहाँ कायरा है और इधर बाकी उनके वो शहर हैं, इधर पिरामिड्स वगैरह भी हैं उनके, ठीक है, उसके दाएं बाएं दरिया नील के। तो अब वो यहाँ, अब हमें नहीं पता इस एरिया से कहीं यहाँ से वो चले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, ठीक है। तो ये जो बहिरा अहमर है ना, यहाँ से अगर आप लैंड का रास्ता निकालें ना, यहाँ पे क्या है, सऊदी अरब है, ठीक है, इधर करके कहीं इसराइल वगैरह आता है, ठीक, फलस्तीन। तो अगर आप लैंड का रास्ता निकालें ना, यहाँ इस जगह पे करके आता है मदीन, ठीक है, समझ आ रही है, दोनों ब्रांचेज इसकी क्रॉस करके यहाँ पे करके आता है मदीन। तो लैंड का रास्ता निकाले ना, तो ये 1000 किलोमीटर से ज़्यादा बनता है, कितना बनता है, 1000 किलोमीटर, इससे ज़्यादा ही है, ठीक है। और अगर ऑन फुट एवरेज बंदा अगर रेगुलर लगातार चले ना, तो कितना चल सकता है, लगभग 1 घंटे में 5 किलोमीटर कर सकता है एवरेज, ठीक है। तो अगर वो 12 घंटे बंदा चले, सीधा सीधा रास्ता हो 12 घंटा चले, तो बंदा कितने दिन में पहुंचेगा, अगर 1000 किलोमीटर हो तो तकरीबन 16-17 दिन में बंदा वहाँ पहुंचेगा, लेकिन 12 घंटे तो कोई नहीं चल सकता ना लगातार, 6
6 घंटे चल लेंगे, 10-8 चल लेंगे, हाँ। तो यानी लगभग को महीने के लगभग की मुसाफत है पैदल। अब हम नहीं कह सकते, हमें पता नहीं है कि उस वक्त में क्या रिसोर्सेज उनके पास थे, नहीं थे, कोई टेक्नोलॉजी होती होगी उस दौर में, नहीं होती होती, हमारे पास उसका ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं है। लेकिन इसका अल्टरनेट राउट भी है कि हो सकता है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम यहाँ से गए हों, यहाँ से कोई कश्ती ली हो, हाँ, और इधर गए हों, फिर दोबारा यहाँ से चले हों, और फिर दोबारा यहाँ से कोई कश्ती या वो लिया हो, और फिर यहाँ मदीन पहुँचे हों, ये भी हो सकता है। तो रिलेटिवली थोड़ा सा शायद कम टाइम लग गया हो, ठीक है, लेकिन एनीवेज आपको अंदाज़ा हो रहा है कि बहुत ज़्यादा फासला है, और लगता ऐसे है कि शायद कश्ती वाला ही रास्ता लिया होगा। नहीं तो यहाँ से भी तो आ सकते हैं ना, लेकिन वो बहुत लंबा हो जाएगा। इसलिए लगता है क्योंकि वापसी पे तो उन्होंने यकीनन कश्ती ली थी, वो क्यों नहीं, नहीं नहीं, वो तो और है ना, वो तो वाकया बहुत बाद में हुआ है, जब यहाँ से मदीन से वो वापस आए थे, अभी मैं बताऊँगा, जब कोहे तूर पे अल्लाह ताला ने उनसे कलाम फरमाया था। वापसी पे हमें ऐसे पता चलता है कि कश्ती ली होगी कि कोहे तूर यहाँ पे है, समझ आई, हाँ। तो अगर वो यहाँ से गुजर रहे हो हज़ारों किलोमीटर दूर, तो पॉसिबल है, ये भी पॉसिबल है कि अल्लाह ताला का इतना, अल्लाह ताला ने नूर दिखाया हो, इतना तजल्ली हो कि इतनी दूर से वो आया हो, लेकिन वो जो कुरान में वाकया है कि वो फिर अपनी जोजा को छोड़कर अलैहिस्सलाम यहाँ पर आए, तो फिर इतने हज़ार किलोमीटर अकेला छोड़ के आना, वो पता नहीं ये हुआ या नहीं हुआ, लेकिन वल्लाहु आलम। लेकिन बहरहाल ये थोड़ा सा ज़्यादा सेंसिबल लगता है कि वो फिर वापसी पे शायद कश्ती पे होंगे, क्योंकि तो ही कोई तूर इस जगह पर है, ठीक है। तो इन्होंने ऐसे तो नहीं ना यूं करके तो नहीं जाना था ना, क्योंकि अगर उन्होंने दोनों लैंडफिल्स को, दोनों ब्रांचेस को क्रॉस करना है, छोड़ के गए थे, हाँ हाँ, पॉसिबल है कि वो कोई तूर से फ़ौरन नीचे यहाँ कहीं पे हों, ठीक है, कुछ किलोमीटर्स का तो बनता है, लेकिन हज़ारों किलोमीटर अकेले वल्लाहु आलम, हाँ। तो यहाँ पे है फिर मदीन, समझ आ रही है, वो यहाँ से फिर मदीन गए। अब जब वो मदीन पहुँचे हैं ना, मदीन पहुँचे हैं, तो वहाँ पे बात, वो अभी हम पूरी बात पढ़ते हैं, लेकिन एक बात मैं आपको उसकी समझा दूँ कि वहाँ पे जब उनकी मुलाकात हुई ना, तो जो जो शख्स वहाँ पर उन्हें मिले, उन्होंने क्या कहा, नजौता मिनल कौमी ज़ालिमीन, तुम अब ज़ालिमों की कौम से निजात पा चुके हो। इनको तकिया ला दें, दीवार ठंडी लग रही है इनको, और ऐसा करें ना, स्ट्रेप्सिल्स का एक पत्ता ले आए सामने से, मुझे भी ज़रूरत पड़ती है, इनको भी दे दें। अच्छा ठीक है जी, तो उन्होंने कहा नजौता मिनल कौम ज़ालिमीन, तुम निजात पा चुके हो ज़ालिम की कौम से, और ये जो बात हो रही थी कि बस इतनी सी उसकी सल्तनत थी, और वो कहता था मैं खुदा हूँ। जब वो मदीन पहुँचे हज़ार किलोमीटर पर है, तो वहाँ पे उसकी कोई सल्तनत नहीं थी, वो ज़ालिमों की कौम से निजात पा चुके थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, ठीक है। अब वो जब मदीन पहुँच गए, तो क्या, अच्छा क्या हुआ, वलम्मा वरादा मा आ मदीना, जब वो मदीन पहुँच गए, तो वहाँ पे कोई पानी का ज़खीरा था, कोई नदी, दरिया, कोई कुआँ, कुआँ पॉसिबल ही लगता है। वलम्मा वरादा मा आ मदीना, मदीन में कोई पानी था, वहाँ पर पहुँचे, वजदा अलैही उम्मतम मिनन नासी यस्कून, तो उन्होंने देखा कि लोगों की एक जमात थी, वो पानी पिला रही थी, जानवरों को पिला रहे होंगे, खुद पी रहे होंगे, जैसा भी मामला है, वो वहाँ से पानी पी रहे थे, पिला रहे थे। वजदा मिन दूनिहिम उम्रतैनी तज़ूदान, तो उनके पास ही ना, थोड़ा सा परे करके कौन खड़ा था, इम्रातैन, दो ख़वातीन, दो लड़कियाँ, तज़ूदान, वो रुकी हुई थी, अभी पॉज पे थी, वो इंतज़ार कर रही थी कि ये लोग पानी पिला लें तो फिर हमारी बारी आए। क़ौला मा ख़त्बुकुमा, अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सारा सिनेरियो देखा, यहाँ पे देखें क्या हो रहा है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम क्यों आए हैं मिस्र से, यहाँ पे क्यों आए, वहाँ क्या हुआ था, कत्ल क्यों हो गया था, ज़ुल्म कर रहा था,
तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इन्वॉल्व हुए, उन्होंने कहा मैं जुल्म नहीं करने दूंगा, उसको रोका, ठीक है। और जब रोका तो क्या हुआ कि उनसे कत्ल हो गया, यानी उन्होंने अपनी तरफ से मारा लेकिन वो बंदा मर गया, वो मारना कत्ल करने के लिए नहीं कर रहे थे लेकिन उन्होंने। तो फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से क्या वादा किया, हाँ क्या वादा किया कि ए अल्लाह मैं आइंदा कौल रब्बी बिमा अनअमता अलैया फलन अकून ज़हीरा लिलमुजरिमीन, तूने मुझे माफ़ कर दिया है, मेरे ऊपर नेमतें नाजिल की हैं, मेरे ऊपर रहमत नाजिल की है, मुझे इनाम किया है, तो मैं क्या करूँगा, फलन अकून ज़हीरा लिलमुजरिमीन, मैं मुजरिमों का साथी कभी नहीं बनूँगा। और वो जो उनसे गलती हुई उसके ऊपर अल्लाह ताला से तौबा भी की, फिर उसके बाद उसके यानी रिज़ल्ट के तौर पर उन्हें इतनी तकलीफ़ कि वो शहज़ादे वाली ज़िंदगी भी गई, अपना इलाका भी गया, सहूलतें भी गईं, और बिल्कुल अकेले रह गए। और फिर क्या हुआ, अकेले सफ़र करके दूर दराज इलाके में आ गए, और सफ़र कितना मुश्किल हुआ होगा, बात कहाँ शहज़ादा, कभी कोई तकलीफ़ ही नहीं देखी, और कहाँ अकेले सफ़र सहराओं में, जंगलों में, बियाबानों में, कोई गाइड नहीं, कोई रास्ता नहीं, कुछ नहीं, पता नहीं पास वो कोई पैसे भी हुए होंगे या नहीं हुए होंगे, पता नहीं कैसे पहुँचे होंगे।